फेमस मूवीज के साउंड इफेक्ट कैसे बनाए जाते हैं, आइए जानते हैं। सबसे पहले, क्या आपने कभी सोचा है कि ज़ोंबी मूवीज में सुनाई देने वाले ज़ोंबी बाइट्स इतने ज्यादा रियलिस्टिक क्यों लगते हैं? वेल, क्योंकि इस तरह के साउंड इफेक्ट को रिकॉर्ड करने के लिए आर्टिस्ट हकीकत में एक टमाटर को पकड़कर उसका मर्डर कर देते हैं। नेक्स्ट, जुरासिक पार्क का सबसे फेमस सीन जहां रैप्टर्स किचन में आपस में एक दूसरे से कम्युनिकेट कर रहे होते हैं। तो इस साउंड इफेक्ट को बनाने के लिए मेकर्स ने दो कछुए के पास एक माइक लगाकर उनकी आपस में मेटिंग करा दी। यानी मूवी में सुनाई गई रैप्टर्स की ये खतरनाक आवाज असल में कछुओं के प्यार की धुन थी।